हाय फ्रेंड्स, ये देखिए कि 50 इंच का सेट है और इसका मदरबोर्ड ख़राब हो गया है फ्रेंड्स। और ये 4 के सेट है। जो हमारे मैकेनिक भाई ने इसमें गलत सप्लाई दे दी रेगुलेटर पर, तो जिससे ये इसका प्रोसेसर जो है ख़राब हो चुका है। और ये देखिए जो इसका टेकोन है ST4851D03। ये 4 के पैनल है फ्रेंड्स। और इस 4 के पैनल में मैं जो है 2 के का बोर्ड लगाऊंगा। ये हटा दिया है फ्रेंड्स। ये बोर्ड जो है मार्केट में नया आया हुआ है, तो ये वाला बोर्ड जो है मैं इसमें लगाऊंगा। और उसमें लगाने का क्या प्रोसेस है वो भी मैं आपको पूरा डिटेल में बताऊंगा फ्रेंड्स। जिसका मदरबोर्ड है ये ट्रिकोन कन्वर्टर है ये, जिससे ये 2K से 4K में कन्वर्ट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स इसमें लगाने का प्रोसेस देखते चलिए। जिसका बैकलाइट की जैक है। और इस पे देखिए आप, इस पे सब लिखा है 2K LVDS इन 4K आउट। तो आउट में ये वाला टिकोन का जैक लगेगा। इनमें अपना LVDS का जैक लगेगा जो मदरबोर्ड से आ रहा है। और इसके बाद फ्रेंड्स मैं अभी इसमें पूरा फिटिंग नहीं कर रहा हूँ, खाली मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि इसमें किस टाइप से पिक्चर लेके आएंगे। ये अभी मैंने नॉर्मली कस दी है। और उसमें फ्रेंड्स अब मैं लाइन देने जा रहा हूँ। ये देखिए इसमें पावर आ चुका है। और ये देखिए फ्रेंड्स सेट में पिक्चर आ चुकी है फ्रेंड्स। तो देखिए फ्रेंड्स इसमें ये 2 पार्टीशन पिक्चर आ रही है। इस 2 पार्टीशन की पिक्चर को हटाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, ये देखिए 2 नो सिग्नल लिखे हुए आ रहे हैं। तो इसको सिंगल पार्टीशन करने के लिए फ्रेंड्स आप इधर देखिए, ये जो मेरा टेकोन कन्वर्टर है, पहले सेट को बंद करेंगे। इधर जो आपको ये जैक दिख रहा है, ये जो जैक है इसको निकाल कर और दूसरे पिन में लगा देना है। और उसके बाद मैं ऑन करता हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स मेरा ये सिंगल पार्टीशन हो चुका है। और ये बोर्ड जो है फ्रेंड्स ये मार्केट में नया है। और ये देखिए आप, इसका नंबर दोबारा मैं आपको बता रहा हूँ, H352-819।
तो फ्रेंड्स इसका आपको रेजोल्यूशन का पता होगा, फिर भी मैं आपको बता दे रहा हूँ। इसका रेजोल्यूशन नंबर जो है, ये देखिए सेटिंग, ये जो है स्क्रीन शॉट, इसको प्रेस करके रखना है। ये स्क्रीन शॉट दबाया और उसका कोड नंबर है 31987। 31987। तो ये देखिए फ्रेंड्स सेट बंद हो चुका है और इसको दोबारा ऑन करता हूँ। ये वापस अपना फुल एचडी में आ चुका है। और इसका सर्विस कोड जो है फ्रेंड्स, उसको खोलने के लिए आपको, अभी आप देख रहे होंगे पिक्चर क्लियर नहीं आ रहा है। ये देखिए फ्रेंड्स अभी पिक्चर जो है अपना फट रहा है, ये मतलब क्लियर नहीं आ रहा है। तो उसके लिए फ्रेंड्स आपको सोर्स 203, तो देखिए फ्रेंड्स इसका जो है सर्विस कोड में अंदर जाने के लिए वही आपको स्क्रीन शॉट दबाना है। ये देखिए ये स्क्रीन शॉट दबाया और इसका कोड नंबर है 203। तो देखिए फ्रेंड्स इसका सर्विस कोड खुल चुका है और अभी भी आप देख रहे होंगे ये पिक्चर एकदम क्लियर नहीं आ रहा है। तो इसके लिए फ्रेंड्स आपको इसमें पैनल सेटिंग में जाना है। ये पैनल सेटिंग है, इसको ओके करना है। और इसके बाद ये देखिए ये जो लिखा है LBDS OD1, इसको क्लिक करना है। और आप देखिए फ्रेंड्स जो फॉन्ट जो आ रहे थे एकदम परफेक्ट क्लियर हो चुके हैं। तो इस टाइप से आप 4K पैनल में 2K का बोर्ड डाल सकते हैं। आप कहीं से कहीं तक आपको दिक्कत नहीं आएगा। इसके बाद इसका पूरा सेटअप करके फिर मैं आपको इसकी पिक्चर भी दिखाता हूँ फ्रेंड्स। और ये जो लाइन जो है फ्रेंड्स, ये तो कॉफ का लाइन है, कॉफ डलेगा तो ये क्लियर हो जाएगा। और ये अगर आपको ये वीडियो अगर अच्छा लगे तो फ्रेंड्स मेरे वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें। थैंक यू फ्रेंड्स। तो ये देखिए फ्रेंड्स मैंने ये परफेक्ट कटिंग कर चुका हूँ। और ये देखिए पत्ती की भी कटिंग कर दी है, देखिए दोनों साइड। तो इस टाइप से इसकी फिटिंग करके और आप सेट को रेडी कर सकते हैं।